العلم هو النور الهادي والمفتاح لكل الخير من يريد الله به خيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفمن كان على بينة من ربه كمن زين له سوء عمله واتبعوا أهواءهم. مثل الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم. ومنهم من يستمع إليك حتى إذا خرجوا من عندك قالوا للذين أوتوا العلم ماذا قال آنفا. أولئك الذين طبع الله على قلوبهم واتبعوا أهواءهم. والذين اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم. فهل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة فقد جاء أشراطها فأنى لهم إذا جاءتهم ذكراهم. صدق الله العظيم. عزيز طلبة، یہ آیت ہے آپ کے سامنے. افمن کان علی بینۃ من ربہ، بھلا وہ شخص جو واضح دلیل پر ہو اپنے رب کی جانب سے. بینۃ، واضح دلیل. کمن زین لہ سوء عملہ، اس شخص کی طرح ہو سکتا ہے جس کے لیے اس کے برے عمل کو سنوار دیا گیا پھر اس کو وہ اچھا سمجھتا ہے. واتبعوا اہواهم، اور جنہوں نے اپنی خواہشات کی پیروی کی، یعنی دونوں برابر نہیں ہو سکتے. مومنین اپنے رب کی جانب سے واضح دلیل پر ہیں. بینۃن، واضح دلیل. اعلیٰ استعمال کیا ہے، بڑی بلاغت اس میں پوشیدہ ہے کہ یہ لوگ دلیل پر اچھی طرح متمکن ہیں، اچھی طرح دلیل پر یہ قائم ہیں. اعلیٰ استعلاء اور تمکن کو بتلاتا ہے. بینۃن، حجۃن و برہان من ربہ. یہ کفار ہے. کمن زین لہ سوء عملہ، جتنی برائیاں ہیں، کفر و شرک برائی ہے، نہ جانے کیسے کیسے خرافات کفر و شرک والے مذہب کے اندر ہے، لیکن کافر اور مشرک اس کو اچھا ہی سمجھ کر کرتا ہے، حسن سمجھ کر ہی کرتا ہے. وہ خود مسلمانوں میں دیکھیں جو فسق و فجور کرنے والے ہیں، داڑھی مڑاتے ہیں، دیکھیں داڑھی مڑانا ہی ان کو اچھا لگتا ہے. تو ایسا ہے، شیطان کی عادت ہے کہ انسانوں کے لیے برے عمل کو بنا سوار کر پیش کرتا ہے. کمن زین لہ، اسی لیے زین ماضی مجھول استعمال کیا گیا. سوارنے کے لیے سبب تو شیطان ہے، لیکن اصل اللہ تبارک و تعالی ہے. لیکن ادب کا تقاضا یہ ہے کہ برائی کی نسبت اللہ کی طرف نہ کی جائے، گرچہ وہ خالق خیر بھی ہے اور خالق شر بھی ہے. کمن زین لہ، شخص کی طرح جس کے لیے اس کے برے عمل کو سنوار دیا گیا پھر اس کو اچھا سمجھتا ہے. یہ کفار مکہ ہے، اور جنہوں نے اپنی خواہشات کی پیروی کی، یہ دونوں برابر نہیں ہو سکتے. احوا، یہ ہوا کی جمع ہے. ہوا خواہش نفس کو کہا جاتا ہے. میل النفس الی الشہوہ، یہ شہوت کی تعریف ہے. کسی شہوت کی طرف نفس کا میلان ہو. بعض نے کہا ہوا کے معنی گرنے کے ہیں. خواہشات نفس بھی انسان کو ہلاکت کے گڑھے میں گرا دیتا ہے. او تہوی بہ الریح فی مکان سحیق،
हवा उठा कर ले जाकर फेंक दे किसी दूर दराज जगह में। ख्वाहिशात भी इंसान को हलाकत के गढ़े में गिरा देती, इसलिए उसके लिए हवा का लफ्ज है ख्वाहिश। बाज ने कहा हवा कहा जाता सुकूत बिन उलूविन इला सिफलिन, बुलंदी से पस्ती की तरफ गिरने का नाम हवा है। ख्वाहिश नफ्स का हाल यही होता है, जो ख्वाहिश में मुबतला हो बुलंदी से पस्ती की तरफ चला जाता है। अफमन कान अला बय्यिनत मिन रब्बी, आयत पूरी, वत्तबअउ अहवाअहुम फी इबादति लौसान, बुतों के परस्तिश में अपने ख्वाहिशात की पैरवी की, इसीलिए पत्थर लेकर चलते, उससे अच्छा खूबसूरत कोई पत्थर मिल जाता तो पहले पत्थर को फेंक कर उस खूबसूरत पत्थर को उठा लेते। ये हजरत वो थे जो बुतों की भी और शैतान की परस्तिश नहीं बल्कि दर हकीकत अपनी ख्वाहिशात की परस्तिश थी। अफराईत मन इत्तखज़ इलाहहु हवा इला ममाथलत बैनहुमा। अब आगे जिस जन्नत का मुत्तकियों से वादा किया गया उस जन्नत के अहवाल का जिक्र है। मसलुल जन्नति अल्लती वुइदल मुत्तकून, मसल यहाँ पर सिफत और हाल के माना में है। हर अजीब हाल को मसल बोला जाता है, हालत अजीबा और शान अजीब जमा अमसाल आती है। जैसा कि पहले भी बात आई, मसल असल वो कलाम है जो लोगों में राइज हो, और ऐसा कलाम जो लोगों में राइज हो अजीब ही होता है, तो ये लफ्ज़ अजीब उमूर और अजीब शान के माना में इस्तेमाल होने लगा। वह ईद माजी मजहूल है। उस जन्नत का हाल जिसका मुत्तकियों से वादा किया गया, ये मुब्तदा है, खबर महजूफ है। कमा तस्माउन, ऐसा ही जैसा तुम सुनोगे, ये खबर महजूफ है। कमा तस्माउन, और आगे फिर उसकी तफसील है। फीहा अनहारु मिम्मा इन गैरी आसिन, उसी खबर महजूफ की तफसील है। मुब्तदाउन, और एक कौली एक मसलुल जन्नति अल्लती वुइदल मुत्तकून, ये मुब्तदा है, और फीहा अनहारु मिम्मा इन गैर आसिन, ये पूरा जुमला खबर है। उस जन्नत का हाल जिसका मुस्तकियों से वादा किया गया, यानी अल मुश्तरिकतु बैन दाखिलिहा, जो नेमत के जो जन्नत के दाखिलीन के दरमियान मुश्तरक होगी, सबको जन्नत मिलेगी अलग अलग अंदाज में। मुब्तदा उन खबर हा फीहा अनहारु मिम्मा इन गैर आसिन, उसमें ऐसी नहरें हैं, ऐसे पानी की नहरें हैं जिनके मज़ा में जिनके बू में तगैर नहीं होगा। आसिन से गई सिफत है, असीना से असीना बाब समिया से आता है तगैर होना, बू का बदल जाना। दुनिया के पानी में तब्दीली आ जाती है, कुछ दिनों तक छोड़ दिया जाए तो पानी का मज़ा बदल जाता है, उस पानी में बदबू पैदा हो जाती है, कीड़े पैदा हो जाते हैं, लेकिन जन्नत के पानी का यह हाल नहीं होगा। फीहा अनहारु मिम्माइन, माइन मौसूफ है, गैर आसिन उसकी सिफत है। लफ्ज़ गैर और लफ्ज़ मिसल इजाफत के बावजूद मारिफा नहीं बनते, शदीद नकरह कलिमात में से है, इसलिए गैर आसिन का माइन की सिफत बनना दुरुस्त है। वह अनहार, ये आसिन जो आया मद आसिन और कसर के साथ असिन दोनों पढ़ सकते, यानी जारिब और हजिर जैसे है, इस तरह पढ़ सकते। गैर मुतगैर के माना में बिखिलाफ माई दुनिया, फयतगैरु लिआरिज़िन, दुनिया का पानी तो किसी आरिज की वजह से बदल जाता। और सुनिए, वनहारु मिन लबनिन लम यतगैर ताअमु, और ऐसी दूध की नहरें होंगी जिनके मज़ा में जिसके मज़ा में कोई तब्दीली नहीं आएगी। ताअमुन मज़ा जमा तुउम आती है, दुनिया का दूध चंद घंटों के बाद उसको गर्म न किया जाए तो चंद घंटों के बाद मज़ा बदलने लगता है, और बहरहाल ज़्यादा दिनों दुनिया का दूध नहीं टिक पाता है, बिगड़ जाता है, दूध फट जाता है, लेकिन वहाँ के दूध की नहर में कोई तब्दीली उसके मज़ा में नहीं पैदा होगी। लबन दुनिया, दुनिया का दूध इसलिए बदल जाता है, वो थनों से निकलता है, और जो आखिरत में अल्लाह जन्नत में नेमत है वो इन जानवरों के थनों से नहीं निकलेगा, खालिस अल्लाह तबारक व ताला की ईजाद होगी, किसी जानवर का वास्ता नहीं होगा। वनहारु मिन खमरि लज़्ज़ति लिश्शारिबीन, और दूध की ऐसी नहरें होंगी जो पीने वाले के लिए लजीज होंगी। शारिबिन लज़्ज़तिन लजीज़तिन बता दिया कि यानी यह सेगे सिफत है। बाद में लज़्ज़त को मजदर माना है समिया और नसर से, तो फिर जू लज़्ज़तिन जू महजूफ होगा, लज़्ज़त वाली होगी पीने वाले के लिए। लिशारिबिन यहाँ बढ़ाया है, ऊपर कहीं नहीं बढ़ाया है। लम यतगैर ताअमुहु लिताइमीन नहीं कहा, यहाँ पर शारिबिन लफ्ज बढ़ा दिया, चूंकि यहाँ पर लफ्ज लज्जत आया है, और लज्जत एक ऐसी चीज़ है जो अशखास के एतबार से बदल जाती है। बार शख्स को एक चीज़ लजीज मालूम होती, दूसरी चीज़ लजीज नहीं मालूम होती। एक शख्स को दही लजीज लगती, दूसरे को दही लजीज नहीं लगती। किसी को कढ़ी लजीज मालूम होती है, दूसरे को वो कढ़ी लजीज नहीं मालूम होती। तो यहाँ पर लज्जत का जो लफ्ज़ आया है,
तो शारबीन इसलिए बढ़ाना जरूरी था कि दुनिया की शराब तो अलग नौयत की करीह होती है, लेकिन जन्नत की शराब ऐसी होगी जो हर पीने वाले के लिए लजीज होगी। अशखास के एतबार से कोई तब्दीली नहीं होगी। दुनिया में जैसा होता है कि लज्जत के अंदर अशखास के एतबार से तब्दीली आ जाती है, दुनिया के अंदर ऐसा नहीं होगा। बिखिलाफ खमरी दुनिया फइन्नहा करीहतुन इंदश्शुर्बी, ओ साफ व शफाफ शहद की भी नहरें होंगी, मुसफ़न इसम मफूल है सफ़ा बाबे तफ़ील से, साफ व शफाफ। दुनिया के शहद में मोम की मिलावट होती है, छत्ते का अर्क उसमें मिला हुआ होता है, वो मक्खी का गोया पाखाना ही जैसा होता है। शहद वो मक्खियां पीती है, अर्क को चूसती है दरख्त के पत्तों पर बैठकर, और फिर अपने दुबुर से उसको निकालती है, अपने दुबुर से उसको निकालती है। बहरहाल अल्लाह तबारक व ताला की कुदरत है, ये लफ्ज़ तो इस्तेमाल नहीं करना मुनासिब है। अल्लाह तबारक व ताला ने अपनी कुदरत का इजहार किया है कि देखो अल्लाह तबारक व ताला ने ऐसी जगह से निकाल कर कैसी लजीज चीज़ पैदा की है, और जिस शहद को शिफा कहा गया। लेकिन दुनिया के शहद में बहरहाल मोम की मिलावट होती है, छत्ते की आमिजिश होती है, जन्नत की शहद की नहर अलग ही होगी, मुसफ़ा होगी, मोम वगैरह की शमा वगैरह की बिल्कुल मिलावट नहीं होगी। बिखिलाफ असल दुनिया फ़इन्नहु लिखुरूजी मिन बुतून नहल युखालितु शमा, शहद के पे मक्खी के पेट से निकलने की वजह से शमा मोम वगैरह की उसके साथ मिलावट होती है, उसके अलावा और चीज़ों की। वलहुम फीहा मिन कुल्लि थमरात, और हर किस्म के फल भी होंगे। असनाफ इजाफा करके बता दिया, अनवा इजाफा करके, ये मिन कुल्लि थमरात ये सिफत है मौसूफ़ महजूफ की, यानी अनवा उन मिन कुल्लि थमरात, असनाफ मिन कुल्लि थमरात, हर फल के अनवा अकसाम जन्नत के अंदर होंगे, और मगफरत होगी रब की जानिब से। मगफरत तो पहले हो चुकी होगी, मगफरत तो पहले हो चुकी, तभी तो जन्नत में दाखिला होगा। यहाँ मगफरत से रजा मुराद है, इसीलिए साहिब जलालैन फ़ौराज़िन अनहुम, मगफरत नहीं होगी तो जन्नत में दाखिला कैसे होगा, इसलिए यहाँ पर मगफरत से उसका अंजाम रजा मुराद है। फ़ौराज़िन अनहुम मा एहसान ही इलैहिम मिम्मा बिमा ज़ुकिरा, बखिलाफ दुनिया के सरदारों के गुलामियों के सरदारों के जो दुनिया के अंदर हैं, कभी एहसान करते भी हैं तो नाराज़गी के साथ साख़तना, लेकिन अल्लाह तबारक व ताला एहसान करेंगे जन्नत में खुशी खुशी, ताकि उस लज्जत में दुबालगी पैदा हो जाए, गुलाम को एहसास हो जाए कि आका एहसान तो कर रहा है लेकिन नाराज़ है, तो उस एहसान में उसको लज्जत महसूस नहीं होगी। साख़तर कमन हुआ खालिदुन फिन्नार, उस शख्स की तरह हो सकता है जो जहन्नम में रहे हमेशा हमेश। ये कमन हुआ खालिदुन फिन्नार ये खबर है, मुब्तदा मुकद्दर है यहाँ पर। अमन फी हदन नईम, ऐसा शख्स जो ऐसी नेमतों में हो, क्या उस शख्स की तरह हो सकता है जो हमेशा जहन्नम में हो, तो अमन हुआ फी हदन नईम ये मुब्तदा महजूफ है, और कमन हुआ खालिदुन फिन्नार ये जुमला खबर है मुब्तदा महजूफ की, और उसको गर्म पानी पिलाया जाएगा। वह सुकूम अन हमीमन, सुकूम माज़े मजहूल है सकाइसकी से, हमीम ऐसा पानी जो इंतहा दर्जे की हरारत को गर्मी को पहुँच चुका, अलमा शदीदुल हरारा, इसी से हमाम गुसल खाने को कहा जाता है जहाँ गर्म पानी का नज्म हो, इसी से हमीम गर्म जोश दोस्त को भी बोला जाता है, कअन्नहु वलीयुन हमीम, चूँकि उसके जज्बात भी निहायत तेज़ होते हैं, गर्म होते हैं, फौरन मदद के लिए तैयार हो जाता है। वह सुकूमन हमीमन फ़कुत्ता, उसकी अतड़ियों को वो टुकड़े टुकड़े कर देगा वो पानी, शदीद अलहरारा, फ़कुत्ता जमा है मियान की मसारी न हम, फ़खरजत मिन अदबारिहिम, यानी उनकी अतरियों को फिर वह अतरियाँ गलगल कर उनके दुबुर से निकल जाएगी। ये मियान की जमा मियान बिलकसर है, मियान, और इसमें जो आखिर में मियान आखिर में अलिफ आ रही वो या के बदले में यानी मियायुन है, वह अलिफ वज़ुन यान, इसलिए कि तस्निया मियान आता है। वमिन हम यस्तमिलैक, आयत में मुनाफिकीन का जिक्र है, आगे शायन नज़ूल है कि मुनाफिकीन भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस में या जुमा के खुतबे में शरीक होते, और जब वो निकलते जुमा का खुतबा सुनकर या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बयान सुनकर, तो इस्तेहज़ान एक दूसरे से कहते कि ओहो अभी हजरत ने क्या फरमाया, ये इस्तेहज़ा करते, या सहाबा से वो मजाक करते हुए कहते कि अरे अभी हजरत ने क्या फरमाया है,
उसी का जिक्र है आगे आयत में, यानी जहाँ कुफार का जिक्र आया, कुफार की सजाओं का जिक्र आया, अल्लाह तबारक व ताला मुनाफिकीन का भी तस्करा फरमा रहे हैं। ये मुनाफिकीन कुफार से बदतर है, इसलिए इनका ठिकाना जहन्नम का सबसे निचला तबका है। इन्नल मुनाफिकीन फी दरकिल असफली मिनन्नार, बाज़े वो है मिनहुम कुफार में से, बाज़े वो हैं जो आपकी तरफ कान लगाते हैं, यस्तमियो इलैक फी खुतबतिल जुमा, मुनाफिकीन है, यहाँ तक कि जब वो आपके पास से निकल कर जाते हैं तो अहले इल्म सहाबा से वो कहते हैं, मादा कौल आनिफा, हजरत ने अभी क्या फरमाया, मादा कौल आनिफा, अभी अभी आनिफ, अभी अभी हजरत ने क्या फरमाया, आनिफ अनफुन माने नाक के हैं, जो आगे होता है मुकद्दम उशय और मबदा उल इंसान, इंसान के जिस्म का मबदा है, इस मुनासिबत से आनिफा हर चीज़ के मबदा को और शुरू को भी कह दिया जाता है आनिफ। असल अनफुन इंसान के एक उज्व का नाम है, नाक जो इंसान के सामने है, आगे है तरफ उशय मुकद्दम उशय मबदा उल जिस्म है आनिफा, इसके माना में इस्तेमाल होता। अभी अभी हजरत ने क्या फरमाया, सा उलाइक अल्लज़ीन तबअ अल्लाहु अला कुलूबिहिम बिलकुफ्र वत्तबअ अहवाअहुम, यही लोग हैं जिन्होंने, जिनके दिलों पर अल्लाह ने मोहर लगा दी और उन्होंने ख्वाहिशात, अपनी ख्वाहिशात की पैरवी की। तबअ के माना मोहर लगाने का असल माना है किसी चीज़ की सूरत बनाना, तसव्वुरु शय बिसूरति मा, किसी चीज़ की शक्ल बना देना, किसी चीज़ की शक्ल बना देने का नाम असल ये है। तबअन जब दिरहम को ढाला जाता है तो उसकी भी एक शक्ल बन जाती है, दिरहम को ढालने के अंदर एक शक्ल बनती है, इसलिए तबउद दराहिम। और इंसान के लिए जो तबीयत का लफ्ज़ इस्तेमाल होता है, तबीयत वो भी इंसान के जिस्म की एक शक्ल है, नक्शु नफ्स है, इंसान के जिस्म का एक नक्श है। जी उलाइक अल्लज़ीन तबअ अल्लाहु अला कुलूबिहिम, यही लोग हैं जिनके दिलों पर अल्लाह ने कुफ्र के जरिए मोहर लगा दी और उन्होंने अपनी ख्वाहिशात की पैरवी की। मादा कौल आनिफा बिलमद्दी वलकसर ऐ अस्सा, यानी आनिफन की तशरीह के अस्सा से, ऐ ला यरजिउ इलैह, उस कौल की तरफ रुजू नहीं करते, नहीं मानते हैं, अमल नहीं करते वो उस कौल के ऊपर, ये मुनाफिकीन, बल्कि इस्तेहज़ा करते, मन यस्तमिउ इलैक, और इस्तेहज़ान ये सवाल करते हैं, मादा कौल आनिफा, अमल से इनकार करते हैं। उलाइक अल्लज़ीन तबअ वत्तबअ अहवा, ख्वाहिशात की तशरीह पर आ चुकी है। वल्लज़ीन अहतदौ ज़ादहुम हुदा व आताहुम तक़वाहुम, और जो लोग हिदायत वाले यानी ईमान वाले, अल्लाह उनकी हिदायत को बढ़ाता रहता है और उनको तकवा अता करेगा। व आता हम तकवा हम, हिदायत भी घटती बढ़ती है, ईमान भी कैफियत के एतबार से घटता बढ़ता है, गरचे कमियत के एतबार से इजाफा नहीं होता, लेकिन ईमान की और हिदायत की कैफियत घटती बढ़ती रहती है। इस आयत से भी मालूम हो रहा है, वल्लज़ीन अहतदौ ये हुमुल मुमिनून ज़ादहु आता हम तक, उनको तकवा अता करेगा। अता करने से मुराद इल्हाम करना है, ऐसी ऐसी बातों का इल्हाम जिससे तकवा पैदा हो या जिससे वो जहन्नम से बच सके। फहल यंजुरून इल्ला साअत अन तातियहुम बग्ता, नहीं इंतज़ार कर रहे हैं वो मगर क़्यामत का कि अचानक उनके ऊपर आ जाए। अन तातियहुम बग्ता, हल यंजुरून, हल नाफिया है, यंजुरून ए यंतज़िरून, मा यंतज़िरून इल्ला साअत, ये एक तर्ज कलाम है ऐसे शख्स के लिए, हालांकि वो क़्यामत के मुनकिर थे, क़्यामत को तस्लीम नहीं करते थे, लेकिन जब कोई आदमी बात नहीं मानता तो कहा जाता है, ऐसा लगता है कि जब क़यामत आएगी जब ही वो बात मानेगा या अपनी आंखों से अंजाम को देख लेगा जब ही वो तस्लीम करेगा। फहल यंजुरून इल्ला साअत अन तातियहुम बग्ता, साअतुन क़यामत, चूँकि उसके वक़ू के लिए एक घड़ी काफ़ी होगी, इसलिए क़यामत का नाम साअ या दुनिया की आखिरी घड़ी होगी। अन तातियहुम या साअत से बदले इश्तिमाल है, क्या क़यामत का इंतज़ार, यानी क्या अचानक उनके ऊपर आ जाए, यह बदलुल इश्तिमाल है। लैसल अमरु इल्ला अन तातियहुम बगततन, अचानक बगत बाबी फतह से आता है, ये दर हकीकत
बगतन हाल वाक़ मुबागतन के मान फजअन फ़कत जा अशरात हा, तो उसकी अलामतें आ चुके। अशरात शरत की जमा है, शर्त भी हुक्म के लिए अलामत होती है और शरत का सलमान अलामत ही किसी से शुरता पुलिस को भी बोला जाता है, जो कि पुलिस की पहचान के लिए भी अलामत मुकर्रर होती है, उसकी वर्दियाँ होती है, बिल्ले होते हैं। फ़कत जा अशरात, क़यामत की अलामतें आ चुकी है। क्या क्या अलामतें हैं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेअसत है, बुइस्तु अना वस्सअतु कहातैन, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, चांद के दो टुकड़े होना कुरान में है, इक्तरबति सअतु वन शक्कल कमर व दुखान, जो कहत साली पेश आई थी अहले मक्का पर, भूख की वजह से आसमान पर धुआं धुआं जैसा नजर आता था, वो दुखान है। फअन्ना लहुम इदा जाअतहुम ज़िक्राहुम, तो कहाँ उनको नसीहत हासिल होगी जब उनके पास क़यामत आ जाएगी। फअन्ना लहुम इदा जाअतहुम ज़िक्राहुम, अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ तक सबक हुआ। अल्लाह तबारक व तआला हम सब के लिए समझना आसान फरमाए। अगले सबक का इंतज़ार करें। वसल्लल्लाहु अला नबी करीम वाला आलिही व असहाबी अजमईन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। अस्सलामु अलैकुम। ला तंसौ अल इअजाब बिल वीडियो व अल इश्तिराक फिल कना तशजीअन लना लिनस्तमिर्र बिनशर अल मजीद इन शाअ अल्लाह।